वेलकम बैक टू माय चैनल मुरिया एंड आपण मानकू वेलकम कर मो चैनल को। सो आज ये दिन पुणी देखा एंड मु आज आपण पाखु किसी इंटरेस्टिंग नहीं आसी। एक्चुअली मो बर्थडेटा मोर काली थिला एंड मो बर्थडेटा केमिति सेलिब्रेशन करनी सेटा को मु आज आपको शेयर करी। सो टिल नाउ आपण मो संगे सब भी जोड़ी होगी थांतु एंड आपण को भल पाइबा आपण अफेक्शन सब बड़े आम सांगे थाओ। सो चलतु देखा मो बर्थडेटा मुझे केमी सेलिब्रेशन कली कौन कौन सब कली किछिटा मन भी दुख भी किछिटा भी बट छाड़ू लिमिट। सो आज मुझे बहुत हैप्पी अच्छी एंड आपको शेयर भी करने को आसी मो बर्थडेटा केमी सेलिब्रेशन कली। सो लेट्स सी। बर्थडे अच्छी या बर्थडे पाई तार एक बर्थडे वेलकम टू माय चैनल एंड आपण मैंने तो भावुंट कि मु बर्थडे बिफोर दिस मुझे कौन कौन करी से आपको शेयर करी। सो एपर्यंत स्टिल राति 11टा एंड जेहेतु राति 12टा जाए वेट करने को पड़ो बिकज आप सब जानते फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव समस्ते फोन करेंगे तो सोई हेनी या भितर भी क्या तो राति 12टा जाए मत भी अनेवा पड़ो एंड ता भर बसिक मोर नेल को रिमूव बस कली बसिक क्या कौन करी नेल बस रिमूव कली बिकज काली टी सजबाज हबार अच्छी एंड एबे टे मो माइंड मो टे भल देख नाला तो सब लगे लगे पोछि पाछि दे बसी देन राति 12टा जाए वेट करने को पड़ो एंड काली मो बर्थडे बहुत एक्साइटेड अच्छी बिकज आप सब जानते इयरली बर्थडेटा थरे ही आसे एंड से थरक भितर से ही सबुठ माने ग्रेट डे आम मान सब थाए बर्थडेटा समस्त गोटे ग्रेट डे थाए बिकज कौन से समस्त विश विश करती एंड समस्त ख्याल रे गोटे आमर गोटे आसी जाए कि नाई किसी भी आसी जाए समस्ते मैंने भावती ना आम तक आज विश करार अच्छी सो से राति 12टा जाए सब अन बसती फ्रेंड्स मैंने रिलेटिव्स मैंने एंड माइंड रे कौन सब थाए ना तब कौन गिफ्ट्स नबू एंड यस गिफ्ट्स याद आसला गिफ्ट्स रे सेमती किसी न थाए कि आम प्राय आम गिफ्ट्स किसी आशा न थाए किसी भी एक्सपेक्टेशन न थाए बट एक्साइटमेंट थाए बिकज एमती तो खाली कहीं क्या गिफ्ट्स दौना एंड बर्थडे रे ही जी समस्त गिफ्ट दिखती सो से समस्त ख्याल रे एटा आसे कि ना आम खाली कौन गिफ्ट दबा एमती कि मो संगे भी मु काली जस्ट गोटे फ्रेंड संगे आसुली एंड मु आउ गोटे फ्रेंड को कॉल करी कि तुम बर्थडे रे आसी बोली इनवाइट करी। सो से दिन जहाँ कन्वर्सेशन कौन कर सी जानी मुझे पाखे अच्छी बोली तो से कहूँ नाई अरे यार रिया बर्थडे काली बर्थडे अच्छी तो कौन गिफ्ट दबा तो मत बहुत खुशी लगे कि नाई से ख्याल रे माने बिफोर 2 days बिफोर माइंड ख्याल रे अच्छी कि नाई रियार बर्थडे अच्छी आगू से आम कौन गिफ्ट दबा तो सहीटा ही सब खुशी लगे कि नाई आमर तो अलमोस्ट समस्त बिजी लाइफ रे समस्त बिजी लाइफ रे कई क्या मन पकू ना एबिका टाइम रे एंड कौन समस्ते समस्त पाठरे बिजी वर्क रे बिजी। सो यही सब गोटे गोटे स्पेशल डेज थाए जो मैंने सब समस्त ख्याल रे समस्त माइंड रे आसे कि नाई तार बर्थडे अच्छी कौन गिफ्ट दबा केमी जीवा कौन करवा एवरीथिंग एंड से मो संगे कि ख्याल हो मो संगे सब से ही होची एंड से बहुत खुशी अच्छी एंड बहुत एक्साइटेड अच्छी गिफ्ट से किसी आशा न थाए बट कौन कौन गिफ्ट मिल से गोटे एक्साइटमेंट थाए गोटे। सो तो मो बर्थडे फर्स्ट गिफ्ट जोटा कि मुझे अलरेडी पाई सारे एंड थैंक यू सो मच फॉर दिस जोटा कि बहुत खुशी भी अच्छी मोर फर्स्ट गिफ्ट पाई सारे अलरेडी बिकज मतलब काली मुझे वेट कर पारे देखी तो मुझे सागे पिंधि यहाँ मतलब से आगुआ दे सारे सब तो मोटे फर्स्ट गिफ्ट यहाँ एंड कल सकाल सब कौन कौन गिफ्ट मिल से वेट करके बसी। सो राति 12टा कॉल भी आसो आपड़ भी खाँतु मो सागर कौन कौन करी मु एंड मो बर्थडे को केमती कौन सेलिब्रेशन करी काली से भी मुझे देखी Stay tuned with me. Hello, good morning. So आपण तो राति सब ब्लॉग्स देखिले एंड एबे मॉर्निंग टाइम रे मो सोई उठिली उठिक भाई विशेष चलता देन
देन कौन देखिए मो मम्मी कौन करुच्ची एबिका मो मम्मी तो बहुत बिजी सब आज लोक सब आसबे बहुत सारा पार्टी फाटी हम पूरा बिजी एंड मुझे सका उठ कि माने ब्रश फ्रश करके बसी आ कि करनी एपर्तंत से बागड़ी बागड़ी बसी पूरा चलती मो मम्मी सब दहीबरा एठी कौन छोले फोले सब पड़ी सब पूरा चलती गाइज आपण मैंने सब देखुं ये सब कौन कर देन मोर गोटे फ्रेंड तार से बहुत सारा बिजी तार ऑफिस से आसूची सका सका मतलब देखा देखी करके पढ़ेब पुणी तार पार्टीटा पछे पेंटिंग रहा से सब पिंधि बांधिकी बुलूची एंड सी आसवाई मत कॉल करथिला एंड वेट कर आसले आपको देखी सब सार आमर आसीगले एंड ये ही आम यूट्यूब आम यूट्यूब एडिटर जे मोर सब जगह आम वीडियो सब एडिट कर बसिकी एंड आसे देखिए आप मीट कर मो देखा आसे सका सका आसिकी खाई पी देखिए पलैब अबिका आ पार्टीटा पुणी पेंडिंग रहा पछे बर्थडे दीदी ता माँ तार पूरा कर तार आज बर्थडे दीदी जन माँ तक पूजा कर क्लोज हो रही है आम आसी पहुँचलुनी संध्या मु काव्या बट एवं जाए मैडम दिया रेडी हो ना देखु तर मेकअप चलती now I'm finally ready and most of the phones is already staffs and my friends समस्त से पहुंची सारे दिन हम केक कटिंग दबरे हबो मोर जहाँ भी सब मेकअप टेकअप जहाँ होती दीदी कर कमेंट करेंगे केमती कौन देखा जाऊँच जब भल देखा जाए नंबर देदेवी मुझे कंटाक्ट करी तो चलतु आम सेटअप देखा कौन कौन सब है कौन कौन सब ना पड़े सब आम किचन सब पूरा चलती सेपटे पड़े थैंक यू बेटा गॉड ब्लेस यू
चली डेजी आंटी तो आप जानी थे आफ्टर भेरी लंग टाइम आज हम देखा दर्शन मिली मोर आज मो मामार बर्थडे थी ना आठी मो मम्मी सी भी अलरेडी सजा सरला पूरा बहुत बिजी भी अच्छी आईटा भी आप देखिए आम डुडू बहुत सारा सब गेस्ट फेस्ट भी सब आसिले एंड देखा आज्ञा हाँ आज्ञा नाम केते बाहर जो ऊपर कोठा हम खाया पिया वेलकम हैप्पी बर्थडे दिया खाई यहाँ सब बाहर सब सरीला आते देखुं सब हो चलतु केक कटिंग स्टार्ट हम एंड कौन कौन हम जो मैं देखी अम्मी को सका आसी बस कम कर गड़िया लड़वा Happy birthday to you. Happy birthday. खाना पीना चली मुझे खोजुली आसिक काम लगी चला ये मोर सब फ्रेंड्स माने मानस कौन कौन खाऊ गुड़क छेना खीरी मिठा प्रवेश अंकल आसु आसुक आम लगे बसिकी दही बरा बांटुंट
मामा वीडियो ना फोटो हेलो गाइज आप देखिए मो डेज एपिसोड कम कली एंड आप देखिए मोर डेटा केमती सेलिब्रेशन है कम गला बट यहाँ नाइट हो सारा एंड नाइट ऑलरेडी मो आउटफिट भी चेंज कर सारे एंड सब गेट्स मान सब आसवे एंड अदर किसी गेट्स अच्छा एंड रात आगे गेट्स आसवे सो साथ सागर आउट सेलिब्रेशन कर बिकज मुझे लोक संभाली पारिनी बोली डेरी भी करी नाइट भी करी सो ए तो नाइट हो सारा सो मो राइट भी कम करी से आपको शेयर करी सो मो सेकेंड जोड़ी रुहतु एंड चलते देखिए मो कहीं कौन शुणे बस मोटू स्टूडेंट में एंड ये मोर फर्स्ट स्टूडेंट एंड छुआ सब की बहुत गदाई सेपटे आंटी भी सका आसिक राति जाए कम कर बस तुम रुह रात भल से खाई
गली तो मो नाइटा केमती गला अपन देखिले एंड मोर गिफ्ट ओपनिंगटा भी केमती कौन कराब से भी मुझे देखी मो कौन गिफ्ट पाई से भी मोर करी देन वीडियोटा को पोस्ट करी सब मोर गिफ्ट ओपनिंग टाइम पड़े आसला एत सारा गिफ्ट खोलवा अच्छी तो देखा कौन कौन सब मोर मिली कौन कौन सब सारा गिफ्ट खोलिया खोलिया भल पर्स मिली हाँ आखिर रोगी जाऊँगी भेराइटी भेराइटी पर्स मिले भल लगे गोटे बढ़िया पर्स मिली थैंक यू आंटी भल कुर्ती मिली थैंक यू सो मच मुझे ड्रेस बोलते डिजाइन मैंने बहुत मिली गोटे पर्स मिली देखते बहुत भल लगी पर्स थैंक यू सो मच पर्स हम इतने सारा मैंने बोला पर्स 3-4टा बोधे मिली पर्स मस्त मस्त भिटर सेट आसी क्या देवी नहीं
पर्सटा थुआई भितर से थुआई पर्सटा गोटे खोल देती अलरेडी एंड ईटा इमेजिनेशन केक अच्छे बहुत थैंक यू थैंक यू चॉकलेट्स मिली मतलब खाई सारे पेन गुराक मिली तो सब पेट थुआई आटा भी ओपनिंग कर सब ओपन कर सारी अलरेडी आउ पर्स मिली सो थैंक यू सो मच फॉर दिस गिफ्ट एंड मम्मी तो सब मतलब भल गिफ्ट देती जोटा कि राति 12 मतलब अलरेडी मिली मो रिंग एंड ब्रेसलेट जो मतलब काठू मिल सारी सो थैंक यू सो मच लव यू ऑल एंड अपन तो मैं सब बर्थडे गिफ्ट देखी सारा बर्थडे गिफ्ट मैं तो खोली भी और सारा बर्थडे गिफ्ट सो थैंक यू सो मच ऑल आपन को मो बर्थडे गिफ्ट केमती लागिला मो बर्थडे ब्लॉग्स केमती लागिला आपन निहाती लाइक्स कमेंट्स जनइबे एंड सब्सक्राइब करने को जब पड़ी सब्सक्राइब करने को बिल्कुल भी भूलिबेनी शेयर निहाती करेंगे एंड बाय बाय।